हेलो दोस्तों, मैं सुनील सर ग्रेजुएशन प्रयागराज से। दोस्तों, इलाहाबाद हाई कोर्ट स्टेज 2 आरओ का जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला आप सभी को पता है। बहुत से लोग तो कह रहे हैं कि जुलाई के सेकंड सप्ताह में करा लेगा। दोस्तों, मैं आपको निश्चित कर दूं कि जुलाई मंथ में इसका एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा क्योंकि कोरोना का फैलाव बहुत तेज़ी से हो रहा है और मुझे लगता है कि इसका अगस्त के सेकंड सप्ताह से इसकी टाइपिंग हो सकती है। और मैं तो कहता हूँ या तो और भी समय लग सकता है। आप इस पर मत जाइए, आप इसकी तैयारी अभी से ही करते रहिए क्योंकि इसकी टाइपिंग बहुत ही सरल भी नहीं है। इसमें फॉर्मेटिंग वगैरह सब कुछ है, इसलिए आप अभी से लगे रहिए। चलते हैं इसके प्रोसेस की ओर। इसमें पहला क्वेश्चन है, टाइपिंग ऑनलाइन होगी या टाइपिंग ऑफलाइन होगी। दोस्तों, जो 2016 का आरओ का एग्ज़ाम हुआ था उसमें टाइपिंग ऑफलाइन हुई थी। इस बार ऑनलाइन की संभावना ज़्यादा बनती है और इसकी टाइपिंग ऑनलाइन हो सकती है। दोस्तों, इस पे आपको ध्यान देना ये है कि आप ऑफलाइन तैयारी करते रहिए क्योंकि जो बच्चा ऑफलाइन तैयारी करेगा उसको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। वैसे भी स्पीड जिसकी ऑफलाइन पे कम है ऑनलाइन पे ज़्यादा आती है। इसमें फार्मेटिंग वगैरह सब कुछ है, इसलिए आपको वर्ड पे अभी से ही फार्मेटिंग वगैरह सब कुछ सीखना है। यहाँ तक कि आप टाइपिंग भी अभी ज़्यादातर ऑफलाइन ही करें। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। टाइपिंग हिंदी में होगी या टाइपिंग इंग्लिश में होगी। दोस्तों, आरओ का जो एग्ज़ाम होगा उसमें टाइपिंग हिंदी में नहीं होगी, इंग्लिश में होगी, ये ध्यान दीजिए। इसमें जो नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है, इसमें जो एग्ज़ाम होगा वो 15 मिनट का होगा जिसमें 500 शब्द मिलेंगे और आपको जैसा फॉर्मेट मिलेगा उस फॉर्मेट को उसी फॉर्मेट में रिप्रोड्यूस करना होगा कंप्यूटर पर। इसमें कम से कम 17 नंबर पाना अनिवार्य है। कुल मिला के ये क्वालिफाइंग नंबर है 17, कम से कम। ये जो आपका नंबर होगा ये आपके फाइनल मेरिट में जुड़ेगी। ठीक है दोस्तों, अगर आप इसको नहीं प्राप्त कर पाते हैं तो आपकी पिछला मेहनत बेकार हो जाएगा। इसलिए ध्यान दीजिए, आपको टाइपिंग मस्ट आनी चाहिए और स्पीड भी आपकी होनी चाहिए। इसमें डाटा एंट्री, वर्ड प्रोसेसिंग, कंप्यूटर ऑपरेशन क्या है, इसके चक्कर में ना पड़िए। बस आपको याद रखिए कि आपको सामान्य फॉर्मेटिंग आनी चाहिए, जैसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और भी जो सामान्य फॉर्मेटिंग होती है वो आपको आनी चाहिए स्पीड के साथ साथ। ठीक है, क्योंकि वहाँ पर आपको फॉर्मेटिंग में रिप्रोड्यूस भी करना है। ठीक है, इसलिए ध्यान दीजिए, आपको फॉर्मेटिंग आनी चाहिए। कंप्यूटर फॉर्मेटिंग कैसे सीखें, अब ये क्वेश्चन उठता है। अगर आप कंप्यूटर फॉर्मेटिंग नहीं कर पा रहे हैं, जो टेस्ट फॉर्मेट नहीं कर पा रहे हैं, तो आप जो है या तो पहले कोशिश कीजिए, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमारे दिए गए मोबाइल नंबर 8756618078 पर कॉल करें या SMS करें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। दोस्तों, इसका जो प्रैक्टिस पेपर है, हमारा प्रैक्टिस वर्कबुक नाम से एक बुक है जिसमें आपको आरओ से संबंधित ढेर सारे पैसेज आपको मिल जाएंगे। कोई भी समस्या के लिए आप इस दिए गए नंबर पर आप SMS करें या कॉल करें। एक बार नंबर फिर से नोट कर लें, 8756618078। ठीक है दोस्तों, थैंक यू। कोई भी समस्या हो दोस्तों तो आप तुरंत कॉल करें या SMS करें। थैंक यू।